नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल कार ऑटो केयर में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हमारे पास स्विफ्ट कार है जो कि पेट्रोल है। इसका एवरेज दोस्तों बहुत ही गिरा हुआ है। अभी 15.6 का आ रहा है, 50.6 का आ रहा है। तो अभी हम चेक करने वाले हैं दोस्तों कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, और स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने वाले हैं कि क्या प्रॉब्लम होता है कि इसमें। तो चलते हैं हम पहले बोनट की ओर और दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी पेट्रोल है तो सबसे पहले दोस्तों आप बैटरी का निगेटिव वायर खोलें। और निगेटिव वायर खोलने के बाद दोस्तों 3 प्रोसेस होता है। पहला जो होता है वो प्लग का होता है। देख रहे होंगे हमने प्लग को ओपन कर लिया है, और प्लग की जो पोजीशन दिख रही है वो एकदम डेड है, ख़त्म पोजीशन पे हमारा प्लग। देख रहे होंगे शॉर्टेज है। तो दोस्तों अभी हम इसको नया लेने वाले हैं। हटाओ इसको, नया प्लग लाओ। तो देख रहे होंगे दोस्तों, ये हमारा एनजीके का ओरिजिनल प्लग है। तो अभी हम इसको फिट करने वाले हैं। फिट करो। तो दोस्तों हमारा प्लग फिट हो गया है। अब हम चलते हैं सेकंड ऑप्शन की ओर, दूसरे ऑप्शन पे। ये जो हमारा दोस्तों इनलेट मैनिफोल्ड होता है, इस पे जो हमारा मैप सेंसर लगा होता है, इसका भी दोस्तों एवरेज के मामले में बहुत बड़ा इशू होता है। तो पहले हम इसको खोल कर लेने वाले हैं और देखने वाले हैं क्या पोजीशन है। देख रहे होंगे दोस्तों, इसमें काफ़ी ज़्यादा आयल सा डस्टिंग है। और अगर इस पर आयल सा डस्टिंग रहेगा दोस्तों तो इसका जो वर्क होता है वो कर नहीं पाएगा अपना वर्क। और दूसरा सेंसर जो है दोस्तों, इनलेट एयर टेम्परेचर सेंसर है, इसको भी हम इसके साथ क्लीन करने वाले हैं। दोनों सेंसर को हम क्लीन करते हैं। ये रहा हमारा थ्रॉटल बॉडी क्लीनर स्प्रे। तो अभी हम इसी से क्लीन करने वाले हैं। और ध्यान रखें दोस्तों, कभी कभी हमारे कुछ मैकेनिक भाई गलती ये कर देते हैं कि सेंसर को पेट्रोल से साफ़ कर देते हैं। तो इससे प्रॉब्लम क्या होती है दोस्तों कि जो सेंसर का वर्क होता है वो अपना वर्क नहीं कर पाता है। इसका जो अंदर का सिस्टम होता है वो डेड हो जाता है। तो जब भी आप सेंसर को क्लीन करें, स्प्रे से ही क्लीन करें, थ्रॉटल बॉडी क्लीनर स्प्रे से। तो अभी हम दोस्तों इसे क्लीन करके फिट करने वाले हैं और तीसरा स्टेप बताने वाले हैं। फिट करो। तो दोस्तों हमने प्लग को भी फिट कर लिया और सेंसर को भी फिट कर लिया। अब हम एयर इनलेट टेम्परेचर सेंसर को भी फिट कर लिया। अब तीसरा स्टेप दोस्तों यह है कि इसका जो इलेक्ट्रिक थ्रॉटल बॉडी है इसको क्लीन करना होता है। निकालो इसको। देख रहे होंगे दोस्तों, ये आगे से तो क्लीन है, पीछे दिखाओ। लेकिन दोस्तों ये पीछे से काफ़ी ज़्यादा डस्टिंग है। तो अभी हम इसको भी क्लीन करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों इसको क्लीन करते समय एक बात का ध्यान देना होता है कि जो इसकी बटरफ्लाई होती है इसको हाथ से बार बार आगे पीछे ना करें, क्योंकि दोस्तों बार बार आगे पीछे करने से जो ईसीएम की सेटिंग होती है इसके साथ वो ख़राब हो जाती है। तो इसका हमको जो कैलिब्रेशन करना होता है दोस्तों, तो अगर आपके पास दोस्तों स्कैनर नहीं है तो इसे बार बार आगे पीछे ना करें। अगर स्कैनर है तो कोई बात नहीं, बाद में आप कैलिब्रेशन कर सकते हैं। अगर कैलिब्रेशन नहीं करना है दोस्तों तो बैटरी का एक वायर, जो हमने पहले भी बताया कि एक वायर जो है ओपन कर दें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बस आगे पीछे बार बार ना करें। देख रहे होंगे दोस्तों इसमें कितना कार्बन सा निकल रहा है। पूरा बढ़िया से क्लीन करना। बस बस बस, हो गया, क्लीन हो गया, हो गया। तो दोस्तों यही 3 ऑप्शन होता है एवरेज को बढ़ाने का। फिट करो। अब दोस्तों ये गाड़ी कितना भी कम एवरेज दे, 20 से कम एवरेज नहीं देगी।
तो हमने सारी चीज़ की फ़िटिंग कर ली है और बस यही फ़िटिंग करने के लिए बचा हुआ था, जो कि फ़िटिंग हो रहा है। और ये फ़िटिंग हो जाए दोस्तों, उसके बाद हम गाड़ी को रनिंग करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि क्या एवरेज आता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू दोस्तों।